छिलके के साथ कटे हुए लहसुन, सरसों का तेल, इसमें हमें सिर्फ और सिर्फ सरसों का तेल का ही इस्तेमाल करना है, अजवाइन। वेलकम टू माय चैनल, आपका बहुत बहुत स्वागत है। गैस को ऑन कीजिए, उस पर रखिए पैन जब तक गर्म हो रहा है आप कर लीजिए हमारे चैनल को, ताकि आप देख सकें ऐसे ही देसी नुस्खे। जब तक तेल गर्म हो रहा है मैं आपको बता दूं, ये तेल सर्दी और खांसी के लिए जादुई असर दिखाता है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए आप डालिए उसमें छिलके के साथ कटे हुए लहसुन और अजवाइन, और इन दोनों को तब तक पकाइए जब तक इनका कलर डार्क या काला ब्राउन ना हो जाए। आप इस तेल को अच्छे से छानने के बाद हल्का गुनगुना नाक, छाती और पीठ पर मालिश करके कर सकते हैं, बहुत आराम देगा।